सो फाइनली गाइस तो मुझे न्यू एरोप्लेन चैट कोड मिल चुका है गाइस, आप भी देख सकते हो। यदि आप इस चैट कोड को लेना चाहते हो तो हमारे इस शॉर्ट को 1K लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ कमेंट में बता देना वीडियो कैसा लगा। जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दे, आपको भी ये चैट कोड बता दिया जाएगा गाइस। ऐसे ही मैं आपके लिए कौन न्यू वीडियो लेकर आता रहूँगा गाइस, तो तब तक के लिए बाय बाय।